नमस्ते। प्रैक्टिकल गुरु चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। तो ये बाइक मैकेनिक ट्रेनिंग दे रहा हूँ, तो ये वीडियो काफ़ी आपके लिए अच्छा रहेगा। आज का जो टॉपिक है वो है टाइमिंग चेन आवाज़ कर रही है, उसका क्या कारण रहता है और क्या समाधान रहता है। तो ये टाइमिंग चेन रहती है। टाइमिंग चेन क्यों बोलते हैं उसको? ये क्या करती है? टाइमिंग सेट करती है कि बाल्ब को कब ओपन होना है, ठीक है, और कब क्लोज होना है। तो ये प्रॉपर टाइमिंग नहीं सेट नहीं करेंगे तो गाड़ी कभी भी चालू नहीं रहती है। तो टाइमिंग सेट करने वाला मैंने वीडियो बताया है किस तरीके से टाइमिंग सेट करते हैं। इसका टॉप मार्क यहाँ पर होना चाहिए, दोनों रोकर आर्म बिल्कुल फ्री होना चाहिए, और जो रोटर रहता है उस पर टी मार्क का निशान होना चाहिए। इस तरीके से टाइमिंग सेट करते हैं। तो मैंने पल्सर की, डिस्कवरी की, सबकी टाइमिंग सेट करने वाला वीडियो बनाया, वो जरूर देख लेना किस तरीके से टाइमिंग सेट करते हैं। तो आज का मेन टॉपिक है टाइमिंग चेन आवाज़ कर रही है, उसका क्या कारण रहता है। सबसे मेन काम रहता है ये टाइमिंग चेन की जो स्लैंकनेस रहती है, इसकी लंबाई बढ़ जाती है, उसकी वजह से ये आवाज़ करती है। दूसरा रहता है टाइमिंग चेन टाइट तो नहीं है, ये टाइमिंग चेन रहती है वो टाइट तो नहीं है। तीसरा कारण रहता है चेन गाइड खराब तो नहीं हुआ है। जो टाइमिंग चेन टेंसर गाइड रहते हैं ये कहीं खराब तो नहीं होगा, तो उनको अच्छे से देखना है। इसके बाद रहता है आपका टाइमिंग चेन टेंसनर रहता है वो कहीं खराब तो नहीं होगा। टाइमिंग चेन का जो प्लंजर रहता है वो कहीं जाम तो नहीं होगा। तो ये मेन रीजन रहते हैं टाइमिंग चेन आवाज़ करने के। अब इसकी लंबाई बढ़ रही है टाइमिंग चेन की आवाज़, उसका क्या कारण रहता है? तो सबसे मेन काम रहता है ये एक समय के बाद धीरे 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 जब गाड़ी चलती है, इंजन चलता है, तो धीरे धीरे वियर एंड टियर होने लग जाता है। दूसरा मेन काम रहता है ये चेन टेंसर रहता है, ये प्रॉपर तरीके से उसको टेंशन नहीं दे पा रहा है, उसकी वजह से इसकी लंबाई बढ़ती चली जाती है। ज़्यादा टाइट है, ज़्यादा लूज है, उसकी वजह से इसकी लंबाई बढ़ती चली जाती है। तो ये लंबाई बढ़ती चली जाती है। तीसरा मेन काम रहता है लुब्रिकेशन। इसके अंदर का जो ऑयल रहता है, तो आप ऑयल को बराबर समय समय पर चेक करो कि हाँ ये सही है कि नहीं है, उसके बाद चेंज करो। क्या रहता है, लुब्रिकेशन प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता, उसकी वजह से टाइमिंग चेन खराब हो जाती है, इसकी स्लिंगलेस बढ़ जाती है। अब दूसरा मेन काम रहता है चेन स्पोकेट का। जिसके ऊपर जो चेन स्पोकेट सेट रखा रहता है उसको देखो इसके टीथ कहीं खराब तो नहीं हो गए हो। यदि टीथ खराब हो गए हो तो टाइमिंग चेन आवाज़ करेगा, सिलेंडर हेड के ऊपर से आवाज़ आएगी। और रहता है रोकर, आर्म, कैम, शाफ्ट, ये सब लूज हो गए हो, इसके अंदर प्ले आ गए तो सिलेंडर हेड के ऊपर से आवाज़ करने लग जाएगा। इसके बाद आपको ये मेन काम रहता है। अब आपको क्या करना है, ये तो समस्या है, अब उसका समाधान किस तरीके से निकालना है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले चेन टेंशनर को सही करना है। ये आपको दिख रहा है, ये चेन टेंशनर रहता है, इसको अच्छे तरीके से सही करना है। इसकी सेटिंग रहती है, मैं सेटिंग करने वाला वीडियो बनाऊं किस तरीके से सेट करते हैं, किस तरीके से टेंशन देते हैं। तो सबसे पहले चेन टेंशनर को सही करना है, इसके बाद उसको लगाना है। यदि टेंशन नहीं दे रहा है तो इसको फिर बदलना है। दूसरा रहता है टाइमिंग चेन के स्पोकेट रहते हैं, उसको चेक करना है, और उसको फिर यदि ख़राब हो गया तो उसको बदलना है। और इसके अंदर जब भी हम बोल्ट को टाइट करते हैं, एलन बोल्ट को टाइट करते हैं, तो हमेशा ध्यान रखना है इसके अंदर लॉक टाइट लगाना चाहिए। लॉक टाइट अलग अलग नंबर के आते हैं, कौन सा लॉक टाइट आपको लगाना है वो आप इसमें 243 नंबर का लॉक टाइट इसमें लगाना है। उसकी वजह से ये क्या रहता है, लूज नहीं हो पाएगा और ये निकल नहीं पाता है, तो लॉक टाइट का यूज करना है। इसके बाद इंजन का ऑयल समय समय पर आपको चेक करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। इसके अंदर की साइड ऑयल फिल्टर लगा रहता है, वो कहीं जाम तो नहीं है, उसकी वजह से ऑयल प्रॉपर तरीके से लुब्रिकेशन नहीं हो पाता, उसकी वजह से ये टाइमिंग चेन आवाज़ करती है। तो टाइमिंग चेन को आपको चेन टेंशनर देखना है, चेन गाइड देखना है, स्पोकेट सेट देखना है, और अच्छे से इसको फिट करना है, तो कभी आवाज़ नहीं करेगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर समझ में आया होगा। मैं आप लोगों को ट्रेनिंग दे रहा हूं, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो। मैं प्रकाश कुमार सैनी, थैंक यू।